अफ्रीका के हैरान करने वाले फैक्ट्स। नंबर 1, अफ्रीका में दुनिया के सबसे डार्क लोग पाए जाते हैं क्योंकि यहाँ गर्मी और यूवी रेस बहुत ज्यादा होती है, जिससे बचने के लिए बॉडी में मेलनिन नाम का एक सब्सटेंस बहुत ही ज्यादा प्रोड्यूस होता है, जिस कारण इनकी बॉडी डार्क काले रंग की हो जाती है। नंबर 2, पूरी दुनिया भर में सबसे ज्यादा घुंघराले बाल वाले लोग भी अफ्रीका में ही होते हैं, जिनके इस तरह के बाल उनके हेयर फॉलिकल्स ओवल शेप में और हेयर को ट्रेडिशनल स्टाइल में बांधने के कारण ऐसे हो जाते हैं। नंबर 3, अगर आपको भी लगता है कि सिर्फ गोरे लोग ही सबसे ज्यादा सुंदर होते हैं तो आप लोग गलत हो, क्योंकि साइंटिस्ट के अकॉर्डिंग एक एक्यूरेट ह्यूमन फेस क्राइटेरिया को अफ्रीका के लोग ही पूरा करते हैं। इसलिए दुनिया की सबसे ब्यूटीफुल गर्ल भी एक ब्लैक गर्ल है, जो कि अफ्रीका की रहने वाली ज़ैंडिया है।